Welcome in the session. Today we are going to see the second part of our topic, that is present participle. In the previous lecture, in the previous session, we have seen what is present participle, what is gerund, and also we have seen the first rule to write the present participle. How to form present participle, that we were seeing. Now we are going to see the next rule, how to form present participle. So the rule is, if a verb which ends with one vowel plus consonant, double the final consonant before adding ing. So, first of all, what is vowels? Do you know vowels? There are five vowels in English, that is A, E, I, O, U. As we have known, A, E, I, O, U. These are the five vowels. And what are the consonant remaining letters in the A, B, C, D, A to Z में जितने भी remaining letters से इनको छोड़ के वो सब क्या है? Consonant. So, हमारा rule बताता है कि कोई भी ऐसा verb जिसके end में सबसे last में आएगा consonant and consonant से पहले आएगा vowel. जैसे कि यहाँ पे देखो, this is B is the consonant, U is the vowel. So, vowel के बाद अगर last में consonant आता है, तो हमारा rule बताता है, double the final consonant before adding ing. ing add करने से पहले, आपको ये जो last वाला consonant होता है, इसको क्या करना है? Double करना है. But, उसमें भी कुछ, देखो, हर एक चीज में कुछ तो भी exceptions होते हैं, exceptional cases होते हैं. So, इसमें भी हमें और दो rules, सब rules मिल जाते हैं. So, we will see the first one is, when the final syllable is stressed, the final consonant is double. Syllable मतलब क्या? Final जो last में आने वाला जो sound है, last में आने वाला जो letter है, उसको अगर हम बहुत stress देके अगर उसको pronunciate कर दे, like ये देखो rub पड़ेगी तो rub, तो b का जो sound है, b से कौन सा sound आता है? b, और b का जो sound है हमने कैसे बहुत stress apply किया, rub. तो इसलिए यहाँ पे last में यहाँ पे stress आया, last syllable पे stress आया, that's why we will double the last consonant and then we will add ing. पहले तो हम क्या करेंगे, वो b को मैंने डबल कर दिया, फिर उसमें ing ऐड किया. One more example, hit. Hit, देखो t का जो t sound है वहां पे हम एकदम stress apply कर रहे हैं ना, hit. तो t पे, t sound पे हम यहाँ पे stress apply कर रहे हैं, that's why I have doubled the letter t and then added ing. So it became hitting. So this was the first rule. अभी इसका exception क्या है वो हम नीचे देखेंगे. This is exceptional rule. When the stress is not on final syllable, the consonant is not double. जब ऐसी केस आती है जहाँ पे vowel है, vowel के बाद consonant है, तो यहाँ पे भी vowel के बाद consonant था. And in this case there also vowel and consonant. Vowel के बाद आता है consonant. But here we have stressed the last syllable, that is the last sound. So we have doubled the last consonant, but here we are not applying the stress on the last syllable, that is on the last sound. That is why we will not going to double this consonant. ये consonant को हम double नहीं करेंगे. Like यहाँ पे example है, देखो listen. एकदम easily हम बोल जाते थे listen. यहाँ पे कोई stress नहीं आ रहा. So listen, listen plus ing becomes listening. N को मैंने यहाँ पे डबल नहीं किया, आज की सिर्फ हम यहाँ पे ing एड करेंगे, so it will become listening. One more example, orbit. Orbit इतना सिंपली बोला है, orbit, वहाँ पे कोई स्ट्रेस नहीं आया, so orbit, orbit plus ing becomes orbiting, okay? Orbiting यहाँ पे भी कोई डबल नहीं होगा. Okay, consider, consider, R last में R आता है, but R को हम कोई pronunciate करते हैं क्या? R क्या है last का, यहाँ पे silent होता है. Consider को जब हम pronunciate करते हैं, like consider, consider plus ing becomes considering. So these were the two rules, two sub rules in the second rule. Now we will see some more rules. So here's our third rule. Now we are going to see the third rule. If a verb which ends with a pair of vowel ie, remove the pair ie and add y before adding ing. तो ये रूल हमें क्या एक्सप्लेन करता है? ऐसे वर्ब्स जिसके एंड में i plus e, दो वॉवेल्स आते हैं, पेयर ऑफ वॉवेल i plus
verbs जिसके end में ie pair आते हैं, just remove that pair and replace this pair with letter y. ie आपको वहां से remove करके वहां पे i put करना है and then you will add ing. For example, see die. Die में यहाँ पे देखो spelling क्या बोल रहा है, die. So I have removed this ie, kept y. Y वहां पे प्लेस किया एंड देन added ing. So it will become die. One more example, tie. Again, I will remove this IE. I will replace this IE with Y and then we add ING. So it will become tie. Again, lie. So it will become lie. IE will replace with Y and then added ING. So it will become lie. Now, this is your third rule. What is the third rule? We will be going to see now the fourth rule. What the fourth rule is. If a verb which ends with y, अगर ऐसा कोई verb है जिस जो end with y, y से वो end होता है, जिसके end में अगर y आता है, then there is no change in the verb before adding ing. तो वो ऐसे verb में कोई change नहीं होगा before adding ing. मतलब कि cry है देखो, cry. As it is हम ing add करेंगे, तो it will become cry. तो ऐसे या आप ऐसे नहीं करोगे कि अगर यहाँ पे बोला है आई को हम रिप्लेस कर रहे वाई से, तो यहाँ पे वाई को रिप्लेस कर देंगे आई. नॉट लाइक दैट. वाई को तो एज इट इज रिप्लेस करो, सिर्फ अगर आई है तो वहां पे वाई लेना है. सो क्राई प्लस आई एन जी बिकम क्राई, बाय प्लस आई एन जी बिकम बाय. इसके और कुछ एग्जाम्पल से देखो, आप मुझे सजेस्ट कर सकते हो. से सेइंग, फ्लाई फ्लाइंग, try, try. These are some more examples. Now we are going to see the usage. मतलब कि present participle हम कैसे कैसे use कर सकते हैं, वो कैसे sentence में कौन सी वैसे हम कहाँ कहाँ पे use कर सकते हैं. Now we are going to see the usage. These are the rules to write to form the present participles. Now we are going to see the usage. इसके use क्या क्या होते हैं. See the usage of present participle. The first one is in continuous tense after the form of to be verb. To be verb, देखो continuous tense का structure क्या होता है, subject plus to be verb plus V plus ing plus object and other words. मतलब क्या, पहले तो subject, जो भी यहाँ पे देखो एक sentence given है, this is subject. The sentence is I am playing in garden. I am playing in garden. ये है आपके पास एक सेंटेंस. यहाँ पे आई, व्हाट इज आई, आई इज द सब्जेक्ट. एम क्या है, टू बी फॉर्म ऑफ द वर्ब. ये एम क्या है, टू बी फॉर्म ऑफ द वर्ब. एम के बाद क्या आया, प्लेइंग, मीन्स प्ले प्लस आई एन जी बिकम्स प्लेइंग. सो प्रेजेंट पार्टिसिपेट इज ऑल्सो यूज इन कंटिन्यूअस टेंस. कॉन्टिन्यूअस टेंस, इट मे बी पास्ट कॉन्टिन्यूअस, इट मे बी प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस और इट मे बी फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस. नाउ द सेकेंड, ये हो गया फर्स्ट यूज और एक यूज देखते हैं इन परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस. वी नो द स्ट्रक्चर ऑफ परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस इज सब्जेक्ट प्लस हैव हैज हैड बीन. हैव हैज हैड, ये तीनों में से कोई भी एक, हैव स्लैश हैज स्लैश हैड, देन प्लस बीन प्लस वी फोर, यानी कि वी प्लस आई एन जी एंड प्लस अदर वर्ड्स. सीधे एग्जाम्पल, आई हैव बीन लर्निंग एबाकस सिंस 3 इयर्स. मैं 3 साल से एबाकस सीख रही हूँ. आई हैव बीन, हैव बीन के बाद क्या यूज किया हमने, लर्निंग, लर्न प्लस आई एन जी बिकम्स लर्निंग. सो प्रेजेंट पार्टिसिपल. द नेक्स्ट यूज इज यूज एज एन एडजेक्टिव. अभी ये प्रेजेंट पार्टिसिपल एज एडजेक्टिव भी हम यूज कर सकते हैं. कैसे, फॉर एग्जाम्पल, ड्रिंकिंग वॉटर, वॉटर है बट कौन सा वॉटर, ड्रिंकिंग, पीने का पानी, ड्रिंकिंग वॉटर. इंटरेस्टिंग बुक, बुक है बट वो कैसी, इंटरेस्टिंग, इंटरेस्ट प्लस आई जी बिकम इंटरेस्टिंग. सो इंटरेस्टिंग बुक. द फोर्थ वन इज यूज एज जीरेंड. प्रेजेंट पार्टिसिपेट इज ऑल्सो यूज एज जीरेंड. जीरेंड क्या होता है, एज वी हैव डिस्कस इन प्रीवियस लेक्चर, जीरेंड इज नथिंग बट द वर्बल नाउन. जीरेंड इज ऑल्सो नोन एज वर्बल नाउन. व्हाई इट इज नोन एज वर्बल नाउन, वेल प्रेजेंट पार्टिसिपेट इज यूज एज अ नाउन, जब वो नाउन के जैसे एक्ट करता है सेंटेंस में, देन इट बिकेम जीरेंड. तो ये क्या हो गया, जीरेंड. फॉर एग्जाम्पल, डांसिंग इज माई हॉबी, कुकिंग इज अ स्किल,
कुकिंग, कुक प्लस आईजी कुकिंग, कुकिंग इज अ स्किल, कुकिंग क्या हो गया जीरे। डांसिंग इज माय हॉबी, डांसिंग क्या हो गया जीरे। ओके, उसके बाद हम देखेंगे फिफ्थ रूल। नाउ सी द फिफ्थ यूज, और क्या यूज होते हैं, यूज वे टू एक्शंस हैपन एट द सेम टाइम। देखो कोई भी दो एक्शन से, दो एक्शन से जो एक ही समय पे हो रही है, तो उसको अगर हमें एक सिंगल सेंटेंस में अगर शो करना है तो हम वहां पे क्या यूज करेंगे, प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी कि वर्ब प्लस आईएनजी। फॉर एग्जांपल शी लेफ्ट द रूम लाफिंग। अभी देखो यहाँ पे दो एक्शन क्या क्या हो रही, शी लेफ्ट द रूम, वो रूम छोड़ के जा रही है, एंड शी इज लाफिंग, शी इज लाफिंग, वो हंस के रही, वो हंसते हुए रूम छोड़ के जा रही है। तो ये हमें एक सेंटेंस में डालना है, तो क्या करूंगी मैं, शी लेफ्ट द रूम लाफिंग, वो हंसते हुए रूम छोड़ के जा रही है, रूम छोड़ के गई। नाउ द नेक्स्ट यूज इज यूज टू कंबाइन टू सेंटेंसेस। दो सेंटेंसेस को कंबाइन करने के लिए हम क्या यूज करेंगे, प्रेजेंट पार्टिसिपेट। कैसे हम दो सेंटेंसेस को यूज कंबाइन करेंगे, सपोज यहाँ पे तो फॉर एग्जाम्पल वी हैव टू सेंटेंसेस, राधा इज हैप्पी, राधा जम्प्स, राधा इज हैप्पी एंड राधा जम्प्स, ये दो सेंटेंसेस है, दोनों को मैंने कंबाइन कर दिया, तो बीइंग हैप्पी राधा जम्प्स। इम्पोर्टेंट वाला कौन सा है, राधा हैप्पी है, ठीक है वो तो हैप्पी है, बट एक्शन क्या शो कर रहा है, शी जम्प्स, उसने छलांग लगाई, शी जम्प्स, तो यहाँ पे इसने जम्प को हमने आईएनजी नहीं दिया, इट आई केप द जम्प एज इट इज, जम्प मैंने ऐसे ही रहने दिया, बट बीइंग हैप्पी, शी इज हैप्पी, वो हैप्पी है, तो यहाँ पे इज का टू बी फॉर्म जो है वहां पे अगर मैं इज को फिर मैं ऐसे नहीं इज प्लस आईएनजी इजिंग नहीं कर सकती, टू बी फॉर्म होता है बी हैप्पी, सो बी प्लस आईएनजी इट बिकेम बीइंग, सो बीइंग हैप्पी राधा जम्प्स। आई होप कि आपको ये प्रेजेंट पार्टिसिपल का पूरा टॉपिक समझ में आ गया है।